फ्रोजन ये वाला? हाँ फ्रोजन वाला। ठीक है बस थोड़ा सा रखिए। ठीक है बॉडी बिल्कुल रिलैक्स हो गई। ऐसे फील हो चल के देखिए। आवाज़ आती है बॉडी में से? हैं आती है? कैसा फील कर रही हैं आप? हल्का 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 बॉडी ओपन हुई है पूरी आपकी। ठीक है ठीक है थैंक यू।